हाँ भाइयों, आज आज आपके सामने सर्दी हो रही है, खांसी हो रही है, जिन्हें फेफड़ों में कफ जम गया है, उनके लिए उपाय बता रहा हूँ। वो आप करेंगे तो आपके फेफड़ों का कफ निकल जाएगा, सर्दी खांसी से निजात मिल जाएगी। आपको क्या करना है, ये तुलसी है, तुलसी का 1 चम्मच रस ले लें और 1 चम्मच अदरक का रस ले लें, 1 चम्मच शहद ले लें, थोड़ा गुनगुना करें, उसे खाली पेट ले लें और उसके बाद 1 घंटे तक कुछ ना खाएं। इसी तरह से आप शाम को लेंगे तो आप देखेंगे 3-4 दिन के अंदर आपका जो कफ फंसा हुआ था कफ निकल जाएगा और आप सर्दी खांसी से निजात मिल जाएगी, आपके फेफड़ों की सफाई हो जाएगी। भाइयों, मेरा वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करिए, फॉलो करिए और यूट्यूब पे बहुत सारे वीडियो सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।